मध्य प्रदेश के सिवनी धूमा में पहली बारिश बनी म्यूजिक। स्कूल की बाउंड्री टूटी, घर में घुसा पानी, गृहस्थी का सामान हुआ बर्बाद। सिवनी जिले के धूमा में गुरुवार की सुबह से हुई झमाझम तेज बारिश ने गर्मी और उमस से राहत दिलाई। वहीं दूसरी तरफ शासकीय बालक उच्चतर माध्यमिक विद्यालय धूमा की बाउंड्री वाल के किनारे पानी का जमा होने से तेज बहाव के कारण बाउंड्री धंसने से पानी किनारे बसे एक मकान में घुस गया, जिसके कारण गृहस्थी का सामान भीगा कर खराब हो गया। तहलका न्यूज के लिए नीलेश थापक की रिपोर्ट। समस्या आपकी बताइए। सर मैं वो खाना बना रही थी, एकदम से दीवार आ गई। माँ साहब के भी शिकायत करने के लिए गई, मैडम के पास भी गई तो कोई ने शिकायत नहीं सुनी। क्या हुआ है यहाँ? यहाँ जाई बाउंड्री का पानी आके और जब बाउंड्री भी टूट गई, पूरा घर में घुस गया पानी। नहीं जी, स्कूल की बाउंड्री वाल पीछे वाली गिर गई। बहुत ज़्यादा पानी गिर रहा था जी। तो पानी के बहाव से एकदम से वो बाउंड्री वाल गिर गई तो उसका रास्ता बंद हो गया, तो बाजू से पानी जाने लगा। तो जो पीड़िता के जो बाजू में मकान था उसके घर के अंदर पानी घुस गया। तो वैकल्पिक व्यवस्था उनकी रहने के लिए हमने स्कूल में एक कमरा दिलवा देंगे उनको, और बाकी फिर उच्च अधिकारियों से बात करके उसका मुआवजा वगैरह की बात करेंगे उनके लिए।